अस्सलाम वालेकुम बॉयज़, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं जा रहा हूँ अपना NVIDIA GTX 960 अपग्रेड करवाने अपनी R6 पे। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊँगा अपना गेमिंग हिस्ट्री कि मैं कैसे गेमिंग में आया और कौन कौन सी मैंने गेम जो है वो खेली और किस तरह से मैं सिंगल प्लेयर से ऑनलाइन गेम्स में शिफ्ट हुआ और किस तरह से ये एडिक्शन ख़त्म हुई और किस तरह से मैं बाइकिंग पे आया। तो इन शॉर्ट आपको सारा अपना जर्नी में बताऊंगा। बड़ी मज़े की वीडियो बनेगी, एंड तक देखिएगा। और अगर आप नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा और लेट्स गो ऑन अ राइड। तो बॉय सीन ये है कि रश बहुत ज़्यादा है, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं। हाँ, रश में चलाते ना मेरी जान जाती है यार। तो जर्नी का स्टार्ट करते हैं। आपको मैं अपना बिगनिंग से बताता हूँ कि जैसे कि हर बच्चे को गेमिंग का शौक़ होता है, तो मुझे भी था। बैक इन 2004-5 गेमिंग का शौक़ था। सेगा की गेम्स होती थी उन दिनों, आप लोगों को पता होगा। तो उन सेगा की गेम्स में डिस्क डलती होती थी रैम की तरह की। तो उनमें गेम्स होती थी जिनमें सुपर मारियो हो गया, स्नो ब्रोज हो गया, चिची मिची जिसको कहते हैं। उसके अलावा जी बेतहाशा गेम्स, अगर मैं नाम लेना शुरू कर दूं सेगा की गेम्स के तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो सेगा की गेम्स में खेला करता था। तो उसके बाद जी 2007 में जाके जो है ना, सेगा की गेम्स में एक मेरी फेवरेट गेम होती थी कॉन्ट्रा। वो गेम मुझे इतना क्रेज़ था ना खेलने का, मैं आपको क्या बताऊं। अपने कज़न के साथ में खेला करता था 2 प्लेयर पे बहुत मज़ा आता था। गोल्डन टाइम था, मैं तो कहता हूँ मेरी लाइफ का। खैर सेगा के बाद ये हुआ कि मेरे एक कज़न ने पेंटियम 4 बनवाया, तो उस पर वो नीड फॉर स्पीड 2 खेला करता था। तो मैं उसके घर जाया करता था, पैसे होते नहीं थे मेरे पास कि मैं भी कंप्यूटर बनवाऊँ। तो उसके घर जा के जी मैं नीड फॉर स्पीड 2 खेलनी, मिड टाउन मैडनेस खेला करनी, बहुत गेम्स खेलता था उसके साथ। फिर कुछ ईयर्स के बाद मैंने अपने सेविंग की और घर वालों से कहा कि भाई मैं अगर पेपरों में अच्छे नंबर लाऊंगा मैट्रिक में तो आपने मुझे एक कंप्यूटर बनवा के देना है। तो घर वाले एग्री कर गए कंप्यूटर के लिए और मेरा भी पेंटियम 4 बन गया। अब उस पेंटियम 4 पे भी काफ़ी गेम्स खेली जिनमें फ्रीडम फाइटर्स है ऑल टाइम फेवरेट। उसके अलावा रोड रैश गेम होती थी जिसमें ऐसे लाते मारते थे क्या क्या गेमें बनाई थी यार लोगों ने, वो भी बहुत खेली। तो आहिस्ता आहिस्ता करते जी जब गेम्स का नो हाउ हो गया, PC गेम्स का, कंप्यूटर यूज़ करना भी आ गया सही से, उसके बाद जी मैंने सोचा अपग्रेड करवाते हैं कंप्यूटर को। तो मैंने कंप्यूटर को अपग्रेड करवाया। उन दिनों i3 सीरीज़ निकली थी इंटेल वालों की, कोर i3, i5, i7। तो मैंने i3 लिया फर्स्ट जनरेशन का 25,000 का उस ज़माने में। वो ले के मैं बड़ा ही खुश। उस पर मैंने गेम चलाई Assassin's Creed 1 और उस गेम ने मेरे पे ऐसा इंप्रेशन डाला ना गेमिंग का, मैं तो फ़ैन हो गया गेमिंग का। अब मसला ये था मेरे पास 3D कार्ड नहीं लगा हुआ था कंप्यूटर में, और Assassin's Creed 1 बगैर 3D कार्ड के कोर i3 फर्स्ट जनरेशन पे मैं चला रहा था। तो फ्रेम्स काफ़ी कम आ रहे थे, तकरीबन 15-20 फ्रेम्स आ रहे थे, लेकिन मुझे इतना क्रेज़ था कि मैं उस पर ही उसका एंड कर दिया, उन्हीं कम फ्रेम्स पे। फिर आहिस्ता आहिस्ता करते मेरा लेवल थोड़ा सा अप हुआ। मैंने कार्ड लिया GTS 450। उसके बाद जी मैं आप कह लें कि दुनिया की हर गेम खेली, हर PC गेम खेली जो उस कंप्यूटर पे चल सकती थी। उन गेम्स में से कुछ के मैं नाम लूँ तो मैक्स पेन, उसके सारे पार्ट्स, माफिया उसके 2 या 3 पार्ट्स से वो,
उसके अलावा कॉल ऑफ ड्यूटी सारी। उसके अलावा जिस बंदे ने मुझे ख़राब किया ना, जिस बंदे ने मुझे कीड़ा डाला गेमिंग का, वो था ये डेजमंड माइल्स। असैसिन्स क्रीड 2 के बाद जो है ना, मैं तो असैसिन्स क्रीड का इतना बड़ा फ़ैन हुआ कि मैं आपको क्या बताऊं। आप देख सकते हैं मेरी बाइक पे भी उसी का लोगो बना हुआ है, मेरी गाड़ी पे भी मैंने बोनेट पे उसी का लोगो बनवाया है, पीछे वाला जो शीशा होता है उस पर भी मैंने असैसिन्स क्रीड का लोगो बनवाया हुआ है। इस हद तक मैं फ़ैन हूँ। खैर, असैसिन्स क्रीड 2 जो है उसने मुझे बहुत ज़्यादा इंस्पायर किया और मैं बहुत ज़्यादा एडिक्टेड हो गया गेम्स में। अच्छा, थोड़ी सी ब्रेक लगाते हैं, अपना थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करवा दूँ। मैं 2011 में ही मेरे ख्याल से पाकिस्तानी पीसी गेमर्स ग्रुप बना है PPG, तब से मैं उसका मेंबर हूँ। मेरा एक क्लास फेलो है नुमान अली, वो इस ग्रुप का एडमिन ज़िशान अली का भाई है। तो मैं काफ़ी पुराना गेमर हूँ और काफ़ी पुरानी मेमोरीज़ हैं मेरी इस ग्रुप के साथ। तो अपनी मैं स्टोरी कंटिन्यू करता हूँ। तो असैसिन्स क्रीड 2 ने जो है ना मुझे बहुत ज़्यादा चस्क कराई और मेरे अंदर गेमिंग का नेक्स्ट लेवल वाला जो कीड़ा था वो डेवलप हो गया। उसके बाद जी GTS 450 लगवाया, उस पर क्राइसिस 1, 2, 3 वारहेड, पता नहीं क्या क्या सारी गेम्स खेली, बहुत टाइम वेस्ट किया। उसमें प्रोटोटाइप 2 खेली, GTA वाई सिटी, GTA सैन एंड्रेस, GTA 4, दुनिया जहान की गेम्स खेल ली मैंने। और एक गेम तो मैं मेंशन करना भूल गया, IGI 1 और IGI 2 वो मैं पेंटियम 4 पे खेला करता था, अपने मॉनिटर पे, डब्बा मॉनिटर जो होता था पहले, LCD नहीं होती थी उन दिनों। तो खैर फिर आहिस्ता आहिस्ता जी सारी गेम्स खेलते गए हम, साथ साथ जी गेमिंग का रेवोल्यूशन आता रहा। गेमिंग में ग्राफिक्स अन्य वाह बढ़ते गए और सिस्टम रिक्वायरमेंट्स भी बढ़ती गई। फिर एक वक्त आया, मुझे रियलाइज़ हुआ कि यार ये काम है ख़राब। वो रियलाइज़ मुझे तब हुआ जब मैंने NVIDIA GTX 960 लिया, जो मेरे बैग में पड़ा हुआ है, जिसको मैं अब अपग्रेड करवाने जा रहा हूँ। तो GTX 960 लिया मैंने 4 GB का, जो अभी आप लोगों ने देखा है। तो मुझे रियलाइज़ ये हुआ कि यार ये तो बड़े पैसों का ज़या है, पैसे बहुत ज़ाया होते हैं यहाँ पे इसमें। तो मैंने सोचा कि यार इसको किस तरह से छोड़ा जाए गेमिंग को। तो मेरे दोस्त ने मुझे मशवरा दिया ऑनलाइन गेमिंग का। तो सिंगल प्लेयर मैंने छोड़ दी 2011 में और मैं आ गया ऑनलाइन गेमिंग में। तो ऑनलाइन गेम थी एक ब्लैक शॉट, वो मैं खेलना शुरू कर दी। अब उसमें ये था कि मैं काफ़ी प्लेयर हो गया था खेल के। पंजाब के लड़के थे कोई 5-6, इसी तरह पेशावर के कोई 5-6 लड़के थे। तो हमारी टीम होती थी, हम इंडिया के साथ मैच करते थे। तो बड़ा प्रेशर वाला मैच होना जी, बहुत ज़्यादा एडिक्शन होगी मुझे उस गेम की। अब क्योंकि मैं प्लेयर था, मतलब कि अच्छा खेलता था, शौकी नहीं मार रहा मैं, सच में अच्छा खेलता था। तो एक बाहर के जो प्लेयर्स थे वो मुझे कहते थे मेरी टीम में आओ, मतलब मुझे इनवाइट करते थे अपने क्लैन में। तो इसी तरह मेरी एक दोस्ती हुई एक इजिप्ट के प्लेयर से, ठीक है। अब उसमें ये टैलेंट था कि वो हैकिंग बड़ी अच्छी करता था, SQL इंजेक्टर और पता नहीं क्या क्या। तो वो हैकिंग का उससे थोड़ा सा नो हाउ मिला मुझे। वो मुझे हैक करके ना ग्रीना शेल्स देता था। ग्रीना शेल्स आर बेसिकली करेंसी, उस गेम के अंदर जो करेंसी होती थी उसको ग्रीना शेल्स कहते हैं। तो वो ग्रीना शेल्स मैं परचेज़ करके जो अपने लिए गन्स खरीदनी, स्किन्स खरीदनी, बड़ा ही VIP होता था मैं। तो फिर
जो मेरे पाकिस्तानी दोस्त होते थे वो कहते थे मुझे गिफ्ट कर, ये कर, वो कर, तो मैंने गिफ्ट वगैरह भी भेजता था, गन गिफ्ट कर दी, कभी कोई स्केट गिफ्ट कर दी, इस तरह से। तो बड़ा अच्छा साइकिल चल रहा था। मैं बहुत ज़्यादा एडिक्टेड हो गया था उस ऑनलाइन गेम का, ब्लैक शॉट नाम है उस गेम का, पता नहीं मैंने पहले बताया कि नहीं। तो उसकी वजह से ना मेरी स्टडीज़ भी काफ़ी डिस्टर्ब हुई। आई वॉज़ अ ब्रिलियंट स्टूडेंट, लेकिन मेरे नंबर उस तरह से आए नहीं जिस तरह से एक्सपेक्ट किए थे मैंने। मतलब इतना इफ़ेक्ट पड़ा उस गेम का मेरी हेल्थ पे और मेंटल हेल्थ पे। तो बड़ा अच्छा सब कुछ चल रहा था, गेम्स हम खेलते थे, क्लैन वार्स होते थे मतलब आपस में। और उसके बाद जी हुआ ये कि एक आया दुबई का बंदा। अब यार रश कितना है। तो वो अरबी था या पता नहीं क्या था, उसके पास सच में बहुत ज़्यादा पैसे थे असली में। मेरे पास तो हैकिंग वाला था ना, ग्रीना शेल, उसके पास असली वाले थे। तो आगे पानी है। अब 1 मिनट ब्रेक पे पैर रखें ज़रा, यहाँ से बाइक गुजार लूँ। बिस्मिल्लाह, कोई बड़ा खड्डा ना हो बस। अल्लाह मालिक। अबे यार कहाँ से आ गया मैं। R6 मुझे गालियाँ दे रही हो कि क्या कर रहा है मेरे साथ। आई आई क्लियरेंस भी इसकी ना कम है, R6 की नीचे लगती है स्पीड ब्रेकर्स वगैरह पे। अच्छा तो खैर ऑनलाइन गेमिंग में सब कुछ बड़ा अच्छा चल रहा था। फिर जी वो आ गया दुबई का बंदा, उसके पास पैसे थे। और जो मेरे सारे दोस्त यार थे लाहौर के, पेशावर के, कराची के, वो सब उसके पास चले गए। उन्होंने पैसा देखा, चले गए। उसके बाद मुझे छोड़ दिया, हमारी टीम टूट गई। अब वो क्योंकि ज़्यादा पैसे देता था तो उन्होंने मेरे से लड़ाई कर ली, मैं छोड़ दिया, इग्नोर करना शुरू कर दिया। मैं अकेला पड़ गया। तो फिर वहाँ से जी ऑनलाइन गेमिंग जो थी ना, उसका जो कीड़ा डेवलप हुआ था वो वीक होता गया। ये जो है ना, स्पीड पे चलाने से बाइक ठंडी होती है और खुश हो जाती है। अच्छा तो ऑनलाइन गेमिंग मेरी इस तरह से छूटी कि मैं अकेला पड़ गया। हमारे काफ़ी लड़ाइयाँ हुई, मैंने उनके ख़िलाफ़ शिकायत भी लगाई ऑनलाइन गेम्स में कि गेम वालों को कि भाई ये बंदे जो है ना, ये 2 नंबरी से अपना जो है वो पूरा करते हैं, एक्सपीरियंस वगैरह बूस्टिंग वगैरह किया करते थे ये लोग ना। एक फ़ेक प्लेयर बना के उसको गोलियाँ मारते रहते थे जिससे इनका रैंक बढ़ता जाता था। तो मैंने वो शिकायत लगाई गेम वालों को, उन्होंने इनको सज़ा दी, इनके अकाउंट बैन किए और हमारी हैवी किस्म की लड़ाई हुई, बहुत हैवी किस्म की। तो इसी असना में जी मेरा एडमिशन हो गया फ़ास्ट में। फ़ास्ट की पढ़ाई थोड़ी सी सख्त है, तो पढ़ाई पे ज़्यादा फोकस होता था। ऑनलाइन गेमिंग वहाँ से मेरी छूट गई, उस एडिक्शन से मैं निकल आया अल्हम्दुलिल्लाह। फिर जी यूनिवर्सिटी में 3 साल गुजारे, चौथे साल जी मैंने ऑनलाइन अर्निंग शुरू कर दी। मेरे मुंह को डॉलर लग गया। डॉलर कमा कमा के जी मैंने काफ़ी ज़्यादा सेविंग कर ली। तो गाड़ी ली, फिर मैंने बाइक ले ली। फिर एक टाइम आया, मैं सोचता था यार बचपन में हम जाया करते थे फी सेंटर, इतना पानी आता था मुंह में देख के, कार्ड्स और ये प्रोसेसर्स वगैरह देख के। तब पैसे नहीं होते थे, अब पैसे आ गए हैं तो फिर वो गेमिंग का दिल ही नहीं कर रहा। तो मैंने बाइक ले ली, ये वाली। अब पिछले 2-3 साल से ये बाइक मेरे पास है और मैं मोटो व्लॉगिंग कर रहा हूँ। मोटो व्लॉगिंग तो मैंने अभी स्टार्ट किया है, कुछ अर्सा हुआ है, तकरीबन 7-8 महीने हुए हैं। तो ये सीन था।
अच्छा, अब जो मेरी लाइफ में जो सबसे बड़ा जो कीड़ा डेवलप किया था ना, वो किया था डेजमंड माइल्स ने। क्योंकि उस गेम की स्टोरी, उस गेम का म्यूज़िक, उस गेम का गेम प्ले, उस गेम के ग्राफिक्स, उस गेम के करैक्टर्स, जो डेजमंड का दोस्त होता था, एजियो का दोस्त लियोनार्डो, वो मुझे बहुत ज़्यादा ना मज़े की स्टोरी लगती थी। मैं क्या बताऊँ, मैं जब भी सोचता हूँ, मैं जब भी वो म्यूज़िक सुनता हूँ ना, मुझे बहुत मज़ा आता है, बहुत वही वाली फीलिंग्स आना शुरू हो जाती है। खैर बीच में मैंने कोशिश की कि बाकी असैसिन्स क्रीड के पार्ट जो हैं वो भी मैंने खेले, ब्रदरहुड खेला, सारे पार्ट्स खेले, यूनिटी, सिंडिकेट, ये वो, लेकिन मुझे वो 2 वाली फीलिंग नहीं आई। ब्रदरहुड में आई थी फीलिंग, लेकिन उसके बाद किसी पार्ट में मुझे मज़ा नहीं आया। इवन आजकल मैं वालहल्ला खेल रहा हूँ, असैसिन्स क्रीड, वो कुछ बेहतर है, लेकिन नो मैच विद असैसिन्स क्रीड 2। तो अब पिछले दिनों में वैसे ही यूट्यूब पे वीडियोस देख रहा था, तो मुझे नज़र आया ट्रेलर, मुझे ट्रेलर नज़र आया उसका, असैसिन्स क्रीड मिराज, या जो भी प्रोनाउंस मुझे नहीं करना आ रहा, जिसमें बासिम है। तो वो गेम देख के ना मेरा जो वो बड़ा कीड़ा डेवलप हुआ था असैसिन्स क्रीड 2 वाला, वो दोबारा से रेडी हो गया। मैंने कहा भाई ये गेम जो है ना, उसने चस करा देनी है, तो ये गेम लाजमी खेलनी है, असैसिन्स क्रीड मिराज बासिम वाली। तो उसलिए आपका भाई जा रहा है ये अपना GTX 960 इसको अपग्रेड करवाने। अब चलते हैं उधर शोएब भाई के पास। शोएब भाई भी काफ़ी पुराने जानने वाले हैं, उनसे काफ़ी सामान लिया है मैंने, गेम्स एंड गीक्स वाले। उनके पास मैं जा रहा हूँ, देखते हैं क्या डील बनती है, कौन सा कार्ड मिलता है। बजट मेरा यही है कि 5-10 हज़ार मैक्सिमम ऊपर लगाऊंगा मैं, और नहीं लगाऊंगा। 1060 मिलता है या RTX 2060 मिलता है, ये मेरी किस्मत है। देखते हैं। लेट्स गो टू गेम्स एंड गीक्स शोएब भाई। थोड़ी सी ड्राइवरी भी देख लें भाई की। ब्लू रोड के बारे में ये सुना था कि जी ग्रिप अच्छी होती है, लेकिन यहाँ पे शिकायत मसूल हो रही हैं बाइकर्स की कि बाइक स्लिप होती, तो मैं वहाँ नहीं लेके जाऊँगा बाइक। अब ये बाइक वाले को देखो, मोड़ना है इसने और 10 की स्पीड से जा रहा है। आहिस्ता चलाना अच्छी बात है, लेकिन एक स्पीड को मेंटेन भी करना चाहिए ना, पीछे वाला बंदा आके ठोक जाए फिर कोई बैठे ना है। मैनू को आधा घंटा लगना, ठीक है। ए उत्ते वाली दुकान ते मैं, ठीक है, मेहरबानी। कितनी देर तक आओगे? आधा घंटा। और ख़ास ख्याल रखिए इधर क्या नंबर है इसका? लिख दे R6 बस R6 लिख दो। आहो नहीं है, चल ध्यान रखिया जे। ऐसे नहीं गाड़ी, आप कोशिश क्या करो थले बेसमेंट में जाता नहीं है ना, फिसल जाता है। एक तो बड़ी गाड़ी है, दूसरी नहीं है। चल ध्यान रखी, मेहरबानी तेरी। अच्छा जी, अब हम जा रहे हैं ऊपर, यहाँ से भी सीढ़ियाँ हैं। लेट्स सी, गोप्रो को करते हैं बंद हो जाओ गोप्रो। भाई कहाँ से बंद होता है? बाइक की R6 खड़ी, गोप्रो हो गया बंद, बची ऐसे ही। अब अगर वो शोएब भाई मुझे ना मिले ना, और आज मेरा सौदा ना हुआ, तो बहुत बैड सीन हो जाएगा। बाइक की R6 विद असैसिन्स क्रीड लोगो ऑन इट, गेम्स एंड गीक्स, गेम्स एंड गीक्स।
खुला है अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। GoPro 11 शोएब भाई आए हैं, आएंगे वापस 3 घंटे तक। One eternity later. अच्छा तो भाई सीन ये है कि ये कार्ड मुझे मिल रहा है RTX सीरीज़ का 2060 8 GB का। लेकिन अब मसला ये है कि पावर सप्लाई जो है ना इसको ज़्यादा चाहिए। मेरे पास लगी 500, इसको चाहिए 750, तो पावर सप्लाई भी परचेज़ करनी पड़ेगी। PC में लाया नहीं, तो अब PC लाना पड़ेगा, उसमें पावर सप्लाई लगेगी और ये कार्ड लगेगा, देन वी आर गुड टू गो, वी विल बी गुड टू गो। फ़िलहाल डील जो है यहाँ भी ब्रेक हो गई है और कल इंशाल्लाह मैं PC लेके आऊँगा और उसमें ये कार्ड लगवा लूँगा। दूसरी ऑप्शन है मेरे पास ये 1660 Ti GeForce GTX, और इसका भी यही मसला है कि इसमें जो है ना पावर सप्लाई लगेगी तब जाके ये काम करेगा, अदरवाइज़ नहीं करेगा। तो मैं लूँगा RTX सीरीज़ वाला 2060 8GB। इंशाल्लाह कल अपना PC लेके आऊँगा, उसमें लगवाऊँगा। अच्छा तो बॉयज़, दिस वाज इट फॉर टुडे। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। ओ भाई की R6 खड़ी नीचे, चलो।